सिरप को लेकर के क्या निर्देश प्राप्त हुए, क्या जांच चल रही है सर? सरकार के द्वारा कोडिव सिरप के संबंध में ये आदेश है कि इसके उपयोग पे और इसके सेल पे प्रतिबंध लगाया जाए। इस संबंध में हमने ड्रग इंस्पेक्टर को और एसडीए के अधिकारियों को निर्देश दिया है कि अभियान चलाकर यदि इस तरह का कोई भी चाहे रिटेलर हो चाहे थोक विक्रेता हो उसकी जांच करें, उसको तत्काल प्रभाव से बैन लगाया जाए, क्योंकि ये काफ़ी नुकसानदेह है और बच्चों में पर्टिकुलरली इसका जो है उपयोग जो है प्रतिबंधित है और बाकी लोग को भी उपयोग करने के लिए मना किया गया है। तो इसके कोई शिकायत मिली है सर यहाँ पर? नहीं, अभी तक कोई शिकायत नहीं मिली। अभी एहतियातन जो सरकार का आदेश है उसके तहत हम लोग कार्रवाई